नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एग्ज़ाम पाथफाइंडर में, जहां हम आपके लिए गवर्नमेंट जॉब्स, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स, एडमिशन और वैकेंसी से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अलर्ट्स लेकर आते हैं। इसके लिए आप हमारे प्लेटफॉर्म alert.exampathfinder.com पे विजिट कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो हमारा ऐप जो है EPF अलर्ट ऐप, उसको भी प्ले स्टोर से ईज़िली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आज के वीडियो की तरफ। तो उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा एप्लीकेशन निकाली गई थी असिस्टेंट अकाउंटेंट एग्ज़ाम की 2022 में। तो उसकी जो टाइपिंग टेस्ट है, DV कट ऑफ मार्क्स और फाइनल आंसर की रिलीज़ हो चुकी है। इसकी जानकारी जो उनके द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके थ्रू मैं दूंगी। तो बढ़ते हैं नोटिफिकेशन की तरफ। बाकी की अन्य जानकारी के लिए यहाँ पे अन्य अटैचमेंट्स है जिनको आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। साथ ही आंसर की का जो नोटिस है, कट ऑफ नोटिस और टाइपिंग टेस्ट और DV का नोटिस, तीनों ही यहाँ गिवन है जिसको आप डाउनलोड करके गो थ्रू कर सकते हैं। तो इस तरह से डिटेल नोटिफिकेशन है जो इनके द्वारा जारी किया गया। साथ ही जो कैंडिडेट सिलेक्ट किए गए हैं सहायक लेखाकार पोस्ट के लिए, DV के लिए, उनके यहाँ पे रोल नंबर गिवन है। तो रोल नंबर वाइज सिलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट आप इसको देख सकते हैं। इस तरह से अगर आपने इसके लिए अप्लाई किया था तो ये क्वालिफाइड कैंडिडेट की लिस्ट जारी की गई है, और ये रोल नंबर के हिसाब से जारी की गई। तो आप इस लिस्ट को रोल नंबर के हिसाब से चेक कर सकते हैं। रोल नंबर वाइज ये लिस्ट है। ये लिस्ट आपको हमारे प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगी जिसको आप डाउनलोड करके गो थ्रू कर सकते हैं। साथ ही आंसर की भी गिवन है असिस्टेंट अकाउंटेंट एग्जाम की। तो क्वेश्चन के हिसाब से आप आंसर कीज़ को चेक कर सकते हैं। ये फाइनल आंसर की है जो इनके द्वारा जारी की गई है। आंसर की का नोटिस भी आपको हमारे प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगा, तब हमारे प्लेटफॉर्म पे विजिट करके नोटिस को डाउनलोड करके गो थ्रू कर सकते हैं। आंसर की नोटिस है, उसी के साथ यहाँ पे कट ऑफ मार्क्स की भी जानकारी गिवन है जिसको आप देख सकते हैं। तो अनारक्षित के लिए जो कट ऑफ जारी की गई वह 45.202, अनारक्षित महिला के लिए 45.2026, अनारक्षित अनुसूचित जाति की जो कट ऑफ है वो 35.10, अनुसूचित जनजाति की कट ऑफ 35.1020। तो इस तरह से आप कट ऑफ भी देख सकते हैं। तो तीनों ही नोटिस आपको हमारे प्लेटफॉर्म पर मिल जाएंगे। कट ऑफ मार्क्स नोटिस, आंसर की नोटिस और जो टाइपिंग टेस्ट और DV का नोटिस है, तो आप इसको डाउनलोड करके गो थ्रू कर सकते हैं। अगर आपने इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया था तो आप इन नोटिस को डाउनलोड करके ज़रूर गो थ्रू करें। मैंने आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी सुनिश्चित कर दी है। इससे रिलेटेड अपडेट से बने रहने के लिए आप इवेंट को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, और अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो तो डिस्कस बटन पर क्लिक करके हमारे कम्युनिटी प्लेटफॉर्म community.exampathfinder.com पे विजिट कर सकते हैं। और अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो तो जब आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे राइटर रिप्लाई का सेक्शन है, जहाँ पे आप रिप्लाई करके इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं और डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं फेलो कैंडिडेट्स के साथ। ये अलर्ट प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे सारे नोटिफिकेशन सेक्शन वाइज बाइफरकेट करके, तो आप इजली हमारे प्लेटफॉर्म पे विजिट करके इवेंट्स को सर्च कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करती हूँ कि आपको अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन मिल पाई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में।